إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادئ له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحزن إن الله معنا ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں سرزمین مکہ کفر و شرک کے اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی ایک اللہ کی مخلوق ایک اللہ کے پیدا کردہ انسان اس زندہ و جاوید خالق و مالک کو چھوڑ کر پتھروں کے سامنے اپنی پیشانیوں کو جھکائے ہوئے تھے نہ دین تھا نہ اخلاق تھا دنیا کا کوئی ایسا جرم نہیں تھا جو ان کے اندر موجود نہ ہو کوئی ایسا ظلم نہیں تھا جو ان کے اندر پایا نہ جاتا ہو اور اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے کہ جس اللہ نے انہیں زندگی دی جس اللہ نے انہیں عزت دی جس اللہ نے انہیں بے شمار نعمتوں سے نوازا جس اللہ نے انہیں روزی دی اس کی روزی کو کھا کر اور اس کی نعمتوں کو استعمال کر کے اپنی عبادتوں کا مرکز اس کے علاوہ کسی اور کو بنا لیں اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے انہی حالات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری رسول سید المرسلین خاتم النبیین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کے سامنے اپنی 40 سالہ زندگی کا ریکارڈ پیش کیا قریش کے لوگوں کو اہل مکہ کے باسیوں کو اکٹھا کر کے فرمایا ان سے سوال کیا کہ میں نے 40 سال کی زندگی تمہارے ساتھ بتائی ہے میں نے زندگی کی 40 بہاریں تمہارے ساتھ گزاری ہیں حل وجدتمونی صادقہ اکاذبہ بتاؤ میں سچا ہوں کہ جھوٹا ہوں تم میرے بارے میں کیا کہتے ہو تمہاری کیا رائے ہے میں نے کبھی تمہارے ساتھ جھوٹ بولا 40 سالہ زندگی کا ریکارڈ پیش کیا ہے
आज कोई इंसान कह सकता है मैं 40 साल से मैंने झूठ नहीं बोला? कोई एक शख्स भी हाथ उठा सकता है? 40 साल तो छोड़ो, 40 महीना तो बहुत बड़ी बात है, 40 दिन भी बहुत बड़ी बात है, 40 घंटा कोई कसम नहीं खा सकता कि मैं 40 घंटा झूठ नहीं बोलूंगा। कुछ नहीं तो घर में जाकर के बीवी मोहतरमा से झूठ बोल देगा। 40 साल जिंदगी जो नबूवत से पहले की जिंदगी है, रिसालत के मिलने से पहले की जिंदगी है, ये मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अपनी 40 साल एक लंबी जिंदगी का रिकॉर्ड पेश कर रहे हैं। वो पत्थरों के पुजारी सब मिलकर के बैक जुबा कह रहे हैं, मा जर्रबना का इल्ला सिदका, हमने कभी आपको झूठ बोलते हुए नहीं देखा, हमारा तजर्बा यह बताता है कि आप सादिक हैं, आप सच्चे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जिंदगी के किसी लम्हे में तुमने मुझे झूठ बोलते हुए पाया हो तो बताओ? उन्होंने जब यह तस्लीम कर लिया, रसूलुल्लाह की सदाकत की गवाही दे दी उन्होंने, आपने कहा कि जब तुम लोग ये बात मानते हो कि मैं सच्चा हूं, मैं सादिक हूं, तुम गवाही दे रहे हो, तस्लीम कर रहे हो, तो जो इंसान इंसानों से झूठ नहीं बोल सकता वो इंसानों के रब पर कैसे झूठ बोल सकता है? ऐ मेरी कौम के लोगों सुनो, मैं एक पैगाम तुम्हारे पास लेकर के आया हूं, एक दावत, एक मिशन लेकर के आया हूं, और वो पैगाम क्या है? कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो, कलमे तौहीद को अपने सीने से लगा लो, इस कलमे को अपनी पेशानियों का झूमर बना लो, तुफ्लिहो, कामयाब हो जाओगे। तमलिकुल अरब वल अजम, अरब अजम के मालिक बन जाओगे। इस कलमे को अपना करके देखो। ये पत्थरों के पुजारी जो अभी आपकी सदाकत की गवाही दे रहे थे, जो आपको सच्चा और अमीन कह रहे थे, पल ही भर में पलटी मार दी, कहने लगे अजअल अल आलिहा इलाहा वाहिदा इन हादा लशयुन रुजा, ढेर सारे माबूदों को, बहुत सारे माबूदों को छोड़कर एक को माबूद बना लें, सारे रबों को छोड़कर के एक को रब बना लें, इन हादा लशयुन रुजा, ये तो बहुत अजीबोगरीब बात है। ये बात हमने अपने आबा अजदाद से नहीं सुनी है, ये बात हमने अपने पुरखों से नहीं सुनी है, ये बात हमने अपने बुजुर्गों से नहीं सुनी है। आबा अजदाद की अंधी तकलीद, बुजुर्गों की अंधी अकीदत का जरसीमा जो है, ये आज के दौर की पैदावार नहीं है, ये हर दौर के मुशरिक ने, हर दौर के काफिर ने दलाइल के सामने, अल्लाह की वहदानियत के सामने इसी नुक्ते को पेश किया है कि हमने अपने बाप दादा से, हमने अपने पुरखों से यह बात नहीं सुनी है। ये जो पुजारी थे पत्थरों के, देवी देवताओं के, पल भर में दुश्मन बन गए। किसी ने आप पर पत्थर बरसाए, किसी ने आपके रास्तों में कांटे बिछाए, किसी ने आपके गले में कपड़े लपेट करके इस तरह पल दिए कि आंखें उबल पड़ी, किसी ने आपको नमाज की हालत में आपके ऊपर ओझड़ी डाल दी, तरह तरह की तकलीफें आपको पहुंचाते रहे, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिशन से कभी भी राह फरार इख्तियार नहीं की, कभी भी अपने मिशन को नहीं छोड़ा। आपके सहाबा के ऊपर जुल्म सितम की चक्की चलाई जाती, मगर वो फिर भी इस दीन इस्लाम से, इस कलमे तौहीद से कभी उन्होंने मुंह नहीं मोड़ा। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन तपती हुई रेत पर लिटाकर, उनके सीने पर भारी भरकम पत्थर रख करके, उनके गले में रस्सियां डाल करके मदीना मक्का के बच्चों को दे दिया जाता था, उनके हवाले कर दिया जाता था। वो बच्चे उन्हें घसीटते हुए मक्का की गलियों में ले जाते, उन्हें बुरा भला कहते, तानो तशरी का निशाना बनाते, मगर हजरत बिलाल की जबान से सिर्फ अहद अहद अहद, इसके अलावा कोई और जुमला नहीं निकलता कि अल्लाह के अलावा कोई माबूदे बरात नहीं है, उसके अलावा कोई हाजत रवा नहीं, कोई मुश्किल पचा नहीं है। यह नारा हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु से बंद नहीं करा सके। आज हमें घर बैठे दीन मिला हुआ है, आज हमें बगैर मेहनत के दीन मिला है,
आज दीन हमें बगैर थप्पड़ खाए मिला हुआ है, आज हमें बगैर जुल्म और सितम बर्दाश्त किए हुए दीन मिला है, इसलिए हमें इस दीन की कोई वैल्यू नहीं है, कोई कदर कीमत इस दीन के हमारे नजदीक नहीं है। आज हमारा इस दीन के साथ वो हाल है जो वरासत के साथ नालायक औलाद किया करती है, नालायक औलादें जो वरासत के साथ किया करती हैं। बाप मर गया, बाप की जो जायदाद है, प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है, रुपया पैसा है, जो बेटे ने जिसे नहीं कमाया होता है, उस प्रॉपर्टी को, उस जायदाद को अलल्ले तलल्ले ये औलादें जो नालायक हुआ करती हैं उसे लुटाती रहती हैं, कमाती रहती हैं, उड़ाती रहती हैं। मेरे रसूल के सहाबा ने इस दीन को हासिल किया था, इस दीन को कमाया था, सब कुछ गवा करके बीवी को गवा दिया, बच्चे को गवा दिया, वालदेन को छोड़ दिया, अपने अजीज वतन, अपने कारोबार बिजनेस को त्याग दिया इस दीन की हिफाजत के लिए, इस दीन को अपनाने के लिए, मगर कभी भी दीन का सौदा नहीं किया। वो कहते हैं माले मुफ्त दिले बेरहम, जब औलाद को, नालायक औलाद को जब माल मिल जाता है, अगर वो खुद मेहनत करके कमाता तो एक एक पैसे का हिसाब लेता, एक एक रुपया बड़ी सोच समझ करके वो खर्च करता, मगर चूंकि फ्री में मिला हुआ है, माले मुफ्त दिले बेरहम, बेरहमी और बेदर्दी के साथ उल्टे सीधे जगहों पर खर्च किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जब दीन के ऊपर कोई अंगुश्त नुमाई करता, दीन इस्लाम के किसी मसले को चेंज करने की कोशिश करता, सब के सब एक शीशा पिलाई हुई दीवार बन जाती उनके सामने। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन मानईन ज़कात के खिलाफ उन्होंने जंग का ऐलान किया है, ज़कात नहीं दोगे तो जंग करेंगे हम तुमसे। आज कितने लोग हैं जो ज़कात दे रहे हैं, जो ज़कात नहीं देगा हम उसके खिलाफ ऐलान जंग करेंगे, यह हजरत अबू बकर का फरमान है। आज कितने लोग दीन इस्लाम के अहकाम पर अमल कर रहे हैं, नाम रख लेने से कोई मुसलमान नहीं होता। आज हमारे सामने पूरे के पूरे दीन का हुलिया बिगाड़ करके रख दिया जा रहा है और हमारे माथे पर बल नहीं पड़ता, हमारी पेशानियां शिकन आलूत नहीं होती है। यह हाल है आज मुसलमानों का, जबकि सहाबा किराम का हाल क्या था, मां काफिर, बेटा सहाबी रसूल का शर्फ पा चुका है, मां तपती हुई रेत पर आकर के लेट जाती है, अपने पैरों को रगड़ रगड़ करके उसी रेत पर आवाज देती है कि बेटा मेरी हालत को देख, अगर तूने मोहम्मद को नहीं छोड़ा तो मैं इसी हाल में अपने पैरों को, अपनी एड़ियों को रगड़ रगड़ करके मर जाऊंगी, या तू मुझे मार दे या फिर मोहम्मद को अपना ले। बेटा कहता कि मां तूने मुस्तफा की मोहब्बत को पुकारा है, तूने अपनी मोहब्बत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से तोला है, ऐ मासूम मैंने एक मां के पेट से जन्म लिया है, काश मैं सैकड़ों माओं की पेटों से जन्मा होता और सैकड़ों माएं एक एक करके ऐसे ही एड़िया रगड़ रगड़ करके मर जाती, मैं सबको मरवा लेना, गवारा कर लेता, मगर कभी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को छोड़ने के लिए गवारा नहीं करता। यही ईमान है, यही इस्तकामत और ये अजीमत है और जज्बे फिदाइयत है। ये कलमे तौहीद जब इसकी शम्मा दिलों के अंदर रोशन होती है, मनोवर होती है, तो फिर इंसान अपनी जान का भी नजराना पेश कर देता है। और इसी कलमे तौहीद के लिए सहाबा किराम ने मक्का छोड़ करके, अपना सब कुछ छोड़ छाड़ करके मदीना हिजरत की। आज अगर किसी कलमे तौहीद को दो चार मरतबा बयान कर दिया जाए, लोग सुनते सुनते पक जाते हैं, थक जाते हैं, क्या आज मौली साहब जब देखो तब तौहीद, जब देखो तौहीद तौहीद तौहीद, इसके अलावा उनको कुछ आता ही नहीं है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी कलमे को 13 साल तक मक्का की गलियों में प्रचार किया है। नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक, 950 साल तक, कोई मामूली मुद्दत है इस कलमे का
پختہ کروایا ہے۔ شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ اپنے شاگردوں کو توحید کا درس دیا کرتے تھے، ان کی کتاب بھی ہے کتاب التوحید۔ ایک دن ان کے شاگردوں نے کہا کہ شیخ آج ذرا دوسری ٹاپک پر درس دیں، روزانہ توحید توحید سنتے سنتے تھوڑا سا بوجھل ہو گئے ہیں۔ یہ کلمہ توحید، یہ دین اسلام کا سب سے اہم، سب سے حساس اور سب سے نازک مسئلہ ہے۔ اگر اس کلمے کے اندر ذرا بھی خلل آ جائے تو قسم ہے وحدہ لا شریک کی، جو چاہے عمل کر لو، دن اور رات سجدے میں پڑے رہو، جنت کی ہوا بھی نہیں لگے گی۔ اگر اس کلمے کے اندر خلل آ جائے تو، اس کلمے کے اندر، اس عقیدہ توحید کے اندر اگر فساد آ گیا، بگاڑ آ گیا، یہ اتنا حساس اور اہم معاملہ ہے کہ جنت کی ہوا بھی نہیں لگے گی۔ شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کہا کہ ابھی تمہارا عقیدہ پختہ نہیں ہوا ہے، ابھی تمہاری توحید پختہ نہیں ہوئی ہے۔ شاگردوں نے کہا کہ حضرت وہ کیسے؟ کہا وقت آئے گا تو بتائیں گے۔ کچھ دنوں کے بعد خبر پہنچی کہ ایک جوڑے نے اللہ کے گھر مسجد کے اندر بدکاری کا ارتکاب کر لیا ہے، زنا کر لیا ہے اللہ کے گھر مسجد کے اندر۔ ان کے شاگرد غصے سے بھڑک گئے، چراغ پا اور سیخ پا ہو گئے، آپے سے باہر ہو گئے۔ کہا کہ شیخ اگر آپ اجازت دے تو ہم ان سروں کو ان کے تن سے جدا کر دیں، ان سروں کو ہم کاٹ کر کے رکھ دیں، انہوں نے اتنا بڑا جرم کیا ہے، اللہ کے گھر کے اندر بدکاری کی انہوں نے۔ شیخ الاسلام ابن محمد بن عبد الوہاب نے کہا کہ میں نے کہا تھا نا تمہاری توحید ابھی پختہ نہیں ہوئی ہے، تمہارا عقیدہ ابھی پختہ نہیں ہوا ہے۔ اس جوڑے نے کیا کیا تھا؟ گناہ کیا تھا، بہت بڑا گناہ، گناہ کبیرہ کیا تھا۔ اگر یہ جوڑا توبہ کر لے تو اللہ غفور الرحیم معاف کر دے گا، اور اگر بغیر توبہ کے مر جائیں تو انجام کیا ہو بتاؤ؟ کیا انجام؟ بغیر توبہ کے گناہ کبیرہ کا ارتکاب کیا ہے، بہت بڑا گناہ کیا ہے، توبہ نہیں کی ہے اور مر گئے اسی حالت پہ، انجام کیا ہو؟ مرنے کے بعد وہ تحت المشیہ ہوں گے، اللہ چاہے گا تو معاف کر دے گا، نہیں چاہے گا تو ان کو ان کے گناہوں کی سزا جہنم میں ڈال کر کے دے گا۔ مگر پھر جب ان کے گناہ کی سزا مکمل ہو جائے گی، پوری ہو جائے گی، انہیں جہنم سے نکال کر کے دوبارہ جنت میں لے کر کے آئے گا، جنت میں جائیں گے۔ لیکن جو لوگ پتھروں کے سامنے، دیوی دیوتاؤں کے سامنے سر جھکاتے ہیں، اپنی جبینِ نیاز ہم کر کرتے ہیں، ان سے ان کو اپنا مشکل کشا حاجت روا اور نہ جانے کیسی کیسی مشکل کشائی کرواتے رہتے ہیں، اگر یہ لوگ مر گئے پھر انجام کیا ہوگا؟ خالدًا مخلدًا فی النار، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائیں گے۔ تو یہ جرم بڑا ہے کہ وہ جرم بڑا ہے، یہ گناہ بڑا ہے کہ وہ گناہ بڑا ہے؟ شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب نے کہا کبھی تمہاری غیرت نہیں جاگی، کبھی تم نے تلوار نہیں نکالی اس کے لیے، اور آج اس جوڑے نے اگر بدکاری کر لے، گناہ کر لے، تو اس لیے تم تلوار نکال لے ہو، تمہاری غیرت اتنی بڑھ گئی ہے۔ میں نے کہا تھا تمہارا عقیدہ بھی پختہ نہیں ہوا ہے۔ یہ ہے کلمہ توحید کی اہمیت، اور اسی کلمے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے اوپر جب ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے تو انہوں نے مدینہ کی طرف ہجرت کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے وطن کو چھوڑ کر وہ مکہ جہاں بچپن سے لے کر کے 53 سال کی زندگی آپ نے گزاری، وہ مکہ جہاں بچپن کے صبح و شام آپ نے گزارے، جہاں جوانی کے ایام آپ نے گزارے، جہاں ماں کی یادیں وابستہ ہیں، جہاں دادا کی یادیں جڑی ہوئی ہیں، جہاں چچا کی یادیں جڑی ہوئی ہیں، جہاں عزیزہ و اقارب موجود ہیں، اس مکہ کو کلیجے پر پتھر رکھ کر کے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا ہے۔ وطن سے محبت ہر انسان کو ہوتی ہے، اور یہ فطری بات ہے، یہ فطرت کے خلاف نہیں ہے۔ ابھی 3-4 دن پہلے
15 अगस्त मनाया गया, वतन से मोहब्बत के गीत गाए गए, नाच गाने भी किए गए, ड्रामे भी दिखाए गए, तिरंगा भी फहराया गया है, और खास तौर से मुसलमानों से उनकी देशभक्ति का सबूत मांगा जाता है, मुसलमानों से उनकी देशभक्ति का सर्टिफिकेट तलब किया जाता है। ऐ मुसलमानों सुनो, तुम्हें इस देश से मोहब्बत के लिए सर्टिफिकेट देने की जरूरत नहीं है। अरे हम तो वो हैं कि हमारे आबा व अजदाद ने, हमारे पुरखों ने इस देश के लिए, इस वतन की हिफाजत के लिए, इस वतन को आजाद कराने के लिए जितना खून बहाया है उतना किसी ने पसीना भी नहीं बहाया होगा। ये चड्डीधारी जिन्होंने इस वतन की आजादी के लिए मक्खी के पर के बराबर भी जिन्होंने योगदान नहीं दिया है, ये हमसे सर्टिफिकेट मांग रहे हैं देशभक्ति का। हमारे उलमा ने इस देश को आजाद कराने के लिए फांसी के पंदे पर लटक गए, काला पानी की सजाएं पाई हैं हमारे उलमा ने, कैदो बंद की सहूबतें बर्दाश्त की हैं। उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियां कहां महबे खाब हो चुकी हैं, रेशमी रुमाल तहरीक कहां गुम हो गई है, जहाद का फतवा कहां गायब हो गया है, उन तमाम कुर्बानियों को याद करने की जरूरत है। वतन से मोहब्बत ये हमारे रसूल की तालीम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का को छोड़ रहे हैं, निकल रहे हैं, अपनी आखिरी निगाहें मक्का के ऊपर दौड़ाई। सुनन तिर्मिजी के अल्फाज, आपने फरमाया वल्लाहि इन्नके लहाबुल बिलादी इलैया, क्या मक्का है सरजमीन मक्का, सुन ले अल्लाह की कसम इस रुए जमीन पर तू मुझे सबसे ज्यादा महबूब और सबसे ज्यादा प्यारी है। वल्लाही मा खरजतु मिनके मा लम उखरज, अल्लाह की कसम अगर मुझे निकलने पर मजबूर न किया जाता तो मैं कभी नहीं निकलता, तुझे छोड़कर मैं कभी नहीं जाता। दो चीजें हैं इंसान की जिंदगी में, दो चीजें होती हैं, एक होती है ख्वाहिशात और एक होती है जरूरियात। इंसान ख्वाहिशों को कुर्बान कर सकता है, ख्वाहिशात को छोड़ सकता है, मगर जरूरियात को छोड़ना बहुत मुश्किल काम है। मेरा रसूल वो है, मेरे रसूल के सहाबा वो हैं कि जब जरूरत पड़ी तो उन्होंने अपनी ख्वाहिशात को भी छोड़ा, अपनी जरूरतों को भी छोड़ा। जरूरत पड़ी बीबी को भी छोड़ दिया, जरूरत पड़ी बच्चे को भी छोड़ दिया, जरूरत पड़ी घर बार और अपने वतन को भी छोड़ दिया। यह है दीन के लिए ईमान। आज हमारा ईमान कहां है? आज हम जरूरत पड़ने पर अपने वक्त की कुर्बानी नहीं दे सकते, जरूरत पड़ने पर हम अपनी आदत को नहीं छोड़ सकते, जरूरत पड़ने पर हम अपने माल की कुर्बानी नहीं दे सकते। और कहते हैं मुसलमान है, कहां के मुसलमान है? यह जज्बा होना चाहिए मुसलमानों के अंदर। मुसलमान का सिर्फ एक नारा होना चाहिए जो सहाबे कराम ने करके दिखाया है, कुल इन सलाती व नुसुकी व महयाया व मामाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुसलमान का सिर्फ एक नारा है बस, कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी जिंदगी, मेरी मौत सिर्फ अल्लाह के लिए है, लिल्लाह रब्बिल आलमीन, उस अल्लाह के लिए जो सारे जानों का पालन है, इसके अलावा कोई और नारा नहीं होना चाहिए। आज हम क्या बोलते हैं? माल मेरा, घर मेरा, दौलत मेरी, मस्जिद भी सिर्फ जुमा जुमा मस्जिद मेरी, सिर्फ जुमा के लिए आएंगे बस, हफ्ते में पूरा दिन गए, ये मुसलमान का नारा बन चुका है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का को छोड़कर निकल रहे हैं, रात के वक्त हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर तशरीफ लाए और उनके घर के पीछे के रास्ते से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर निकल करके गारे सौर की तरफ चल दिए। जाने से पहले अब्दुल्लाह बिन उरैकत नामी एक शख्स था, हजरत अबू बकर ने जो दो ऊँटियाँ खरीदी थी, जो गुज़िश्ता खुतबे में मैंने तफसील से बयान किया था, उन ऊँटनियों को इस शख्स के हवाले कर दिया गया और इससे कहा गया कि देखो जब कुफार की जस्तजू, उनकी तलाश खत्म हो जाए, सर्द पड़ने लगे, तुम ये ऊँटनियाँ लेकर के गारे सौर की तरफ आ जाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँच गए। गारे सौर का वो वाक़ तफसील से आप सबको मालूम है कि पहुंचने के बाद हजरत अबू बकर गार के अंदर दाखिल हुए और उसको साफ किया, सुराख वगैरह सब बंद किया, एक सुराख बाकी रह गया, उसमें हजरत अबू बकर ने उंगली रखी, पांव की उंगली डाल दी,
जहर जो है किसी जहरीले जानवर ने काट लिया, वो एक लंबा वाकया है। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर को तवक्को ये थी कि कुफार हमको तलाश करते करते मदीना के रास्ते पे निकलेंगे, जो मक्का से शमाल की तरफ पड़ता है, मदीना के कारवानी रास्ते पर वो हमको तलाश करेंगे, उनकी तलाश ज्यादा इसी रास्ते पर होगी। इसलिए आप उसके बिल्कुल मुखालिफ, बिल्कुल अपोजिट, जुनूद का रास्ता जो यमन का रास्ता है, उस रास्ते को आपने इख्तियार किया। और फिर हजरत अबू बकर के जो साहबजादे अब्दुल्ला, वो नहायत ही ज़हीन और होशियार नौजवान थे, वो रात भर हजरत अबू बकर और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते और दिन भर अहले मक्का के साथ रहते। अहले मक्का को नहीं लगता कि ये रात कहीं और गुजार करके आ रहे हैं, वो दिन भर अहले मक्का की खबरें जो रसूलुल्लाह के मुताल्लिक हुआ करती थी आ करके रसूलुल्लाह को उससे आगाह किया करते थे। इधर कुफार मक्का भी किसी एक रास्ते पर वो इत्मीनान नहीं किए, बल्कि मक्का से निकलने वाले तमाम रास्तों पर अपने घुड़सवारों को दौड़ा दिया, किसी एक रास्ते पर उन्होंने इत्मीनान नहीं किया। और तलाश करते करते कुछ लोग गार के मुंह के ऊपर आ पहुंचे। बाज रिवायतों में है कि वहां मकड़ी का जाला, मकड़ी जाला बनी हुई थी। बाज रिवायतों में है, सीरत की बाज किताबों में है कि वहां कबूतर ने अंडे दिए हुए थे। हालांकि इस रिवायत को अल्लामा अल्बानी ने मुनकर कहा है और कहा कि कुरान की आयत के खिलाफ है। अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया, वअय्यदहु बिजुनूदिन लम तरौहा, कि हमने अपने रसूल की मदद की एक ऐसे लश्कर से जो जिसको तुमने नहीं देखा। मकड़ी का जाला, कबूतर और उसके अंडे, ये तो देखी जाने वाली चीजें हैं, इसको हम तो देख रहे हैं। इसलिए गैर मरई लश्कर होना चाहिए, एक ऐसा लश्कर होना चाहिए जो दिखाई ना दे। तबरानी की सही रिवायत है, अल्लामा अल्बानी ने उस रिवायत को हसन करार दिया है। कहा कि जब वो लोग तलाश करते करते गार के मुंह पर आ पहुंचे तो अल्लाह ताला ने, फरिश्तों ने उनके मुंह को फेर दिया, उनके मुंह को मोड़ दिया और उन्होंने गार के अंदर उनके नीचे की तरफ नहीं देखा। हजरत अबू बकर ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये लोग जरा सा झुक जाएं, जरा सा झुक कर अपने कदमों को देख लें तो आज हम पकड़ लिए जाएंगे, हमारी ऊपर इनकी नजर पड़ जाएगी, हम गिरफ्तार हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहायत पुरसुकून अंदाज में कहा कि अबू बकर, उन दो के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है जिसका तीसरा अल्लाह हो, ला तहजन इन्नल्लाह माना, घबराओ नहीं, खौफ न खाओ, डरो नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। ये नहीं कहा मेरे साथ है, हमारे साथ है। इससे हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फजीलत और इस उम्मत की फजीलत साबित होती है। हजरत मूसा ने क्या कहा था, मूसा जब कौम को लेकर के निकले, आगे दरिया पीछे लश्कर, क्या कहा, कहा कल्ला इन्ना मअय्या रब्बी सयहदीन, घबराओ नहीं, मेरे साथ मेरा रब है, मेरा रब है, हमारे साथ नहीं था, सयहदीन वो मुझे रास्ता दिखाएगा। यहां रसूलुल्लाह ने क्या कहा, हमारे साथ हमारा रब है, वो हमें जो है वो हमारी हिफाजत करेगा। बाज लोग इससे हजरत अबू बकर की तंकीस भी करते हैं और ये भी कहते हैं कि अल्लाह हर जगह मौजूद है। इस आयत से कहीं भी ये बात साबित नहीं होती कि अल्लाह हर जगह मौजूद है। अगर ये बात हजरत अबू बकर को मालूम होती तो वह कहते, या रसूल अल्लाह, अल्लाह तो हमारे साथ भी है और काफिरों के साथ भी है। जिन आयतों में भी ये बात मालूम होती है कि अल्लाह हमारे साथ है, इसका मतलब ये कतई सही नहीं है कि अल्लाह हर जगह मौजूद है। अल्लाह कहां है बताओ नौजवान, अल्लाह कहां है, किसी को नहीं। अल्लाह सातों आसमानों के ऊपर अपनी मखलूक से अलग, नोट कर लो, सातों आसमानों के ऊपर अपनी मखलूक से बिल्कुल अलग, मखलूक के अंदर नहीं है, मखलूक से बिल्कुल अलग, अर्श के ऊपर मुस्तवी है। तो अल्लाह हमारे साथ है, इसका क्या मतलब है, अल्लाह की मदद हमारे साथ है, अल्लाह की नुसरत उसकी ताईद हमारे साथ है, अल्लाह की निगरानी उसकी देख रेख, उसका सुनना देखना जानना हमारे साथ है, अल्लाह का इल्म हमारे साथ है, यह है साथ होने का मतलब। बाज लोग हजरत अबू बकर की तंकीस करते हैं, बड़े डरपोक, बड़े कायर थे, डर रहे थे कि कहीं ऐसा हो जाएगा हम पकड़ लिए जाएंगे। पहली बात तो यह है कि ये जो तबई डर है, बशरी डर है, खौफ है, ये तनकीद और तनकीस का सबब नहीं है।
हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कौम से निकले, कुरान क्या बोलता है, वकान खाइफ यतरक्कब, डर रहे थे और पीछे मुड़ मुड़ के देख रहे थे कहीं फिरौन का लश्कर तो नहीं आ रहा है, कहीं पाकर के पकड़ तो ना ले। तो मूसा जैसा उलुल अज़्म पैगंबर जब डर सकता है तो मेरे नबी का एक साथी अगर डर गया तो कौन सी बड़ी बात है। और फिर हजरत अबू बकर का यह डर उनका अपने लिए नहीं था, अपनी जात के लिए नहीं था, बल्कि उनका यह डर किसके लिए था, वो जानते थे कि मैं एक शख्स हूं, मैं एक फर्द हूं, अगर मुझे कुछ हो गया तो कोई बात नहीं, मगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप एक दावत हैं, आप एक मिशन हैं, आप एक पैगाम हैं, आप अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, आपके खत्म हो जाने से रसालत खत्म हो जाएगी, नबूवत खत्म हो जाएगी, आपके खत्म हो जाने से दुनिया में फिर कभी कोई अल्लाह का नाम लेवा पैदा नहीं होगा। इसलिए वो डर रहे थे कि कहीं रसूल को कुछ ना हो जाए, और यही वजह है हिजरत के उस सफर में हजरत अबू बकर का वो अमल कभी आपके आगे चलते, कभी पीछे चलते, कभी दाएं चलते, कहीं बाएं चलते, कि कहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगे से कोई तकलीफ ना पहुंचा दे, कहीं पीछे से कोई हमला ना कर दे, कहीं दाएं से कोई हमला ना कर दे, कहीं बाएं से कोई हमला ना कर दे। ये काफिला मक्का से मदीना की तरफ कूच कर रहा है। कुफारे मक्का तलाश करते करते जब थक गए और रसूलुल्लाह का कोई सुराग नहीं मिला तो उन्होंने ऐलान भी कर दिया कि जो शख्स मोहम्मद रसूलुल्लाह और हजरत अबू बकर को गिरफ्तार करके लेकर के आए, जिंदा या मुर्दा, उसे 100-100 ऊंट, हर सर के बदले 100 ऊंट उसे बतौर इनाम दिया जाएगा। बहुत सारे लोगों ने घुड़सवारी शुरू की, सुराका इब्ने मालिक अपने घोड़े को लिया और पीछे पीछे दौड़ा दिया, ये घुड़सवारी में बहुत ही माहिर था। जब करीब पहुंचा तो घोड़ा उसका फिसल गया, फिर घोड़े को उठाया, बैठा और अपने तीर से फाल निकाला और फाल लिया, वो फाल उसके हक में नहीं निकला, मगर उसने उस तीरों के उस फालों की नाफरमानी की और फिर घोड़े को आगे दौड़ा दिया। फिर घोड़ा जैसे ही करीब पहुंचा और इतना करीब पहुंचा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की आयत तिलावत कर रहे थे और कोई इल्तफात नहीं फरमा रहे थे, बल्कि हजरत अबू बकर पीछे मुड़ मुड़ के देख रहे थे। जब इतना करीब पहुंच गया तो उसके घोड़े का दोनों पांव जमीन के अंदर फंस गया, घोड़े को डांटने लगा, फटकारने लगा, किसी तरीके से घोड़े को निकाला, क्या देखता है कि गुबार आलू धुआं आसमानों की तरफ उड़ रहा है। फिर उसने फाल लिया, फाल फिर उसके खिलाफ निकला, अब इसने तीसरी बार अम्न की पुकार पुकारी आवाज लगाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अम्न की बात सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए, ये करीब पहुंचा, कहने लगा या रसूलुल्लाह, मक्का के लोगों ने, उन कुफार और मुशरिकीन ने आपको कत्ल करने या गिरफ्तार करने, जिंदा या मुर्दा लाने के लिए उन्होंने इनाम मुकर्रर कर रखा है, और मैं भी आपको गिरफ्तार करने के ही इरादे से आया हुआ था। अल्लाह के रसूल, अब मैं आपको गिरफ्तार नहीं करूंगा, आप मुझे अमान लिख करके दे दीजिए। देखिए रसूल का दुश्मन चंद लम्हों में आपका मुहाफिज बन गया है सल्लल्लाह, ये रसूलुल्लाह की शख्सियत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूलुल्लाह ने हजरत आमिर बिन फहीरा को हुक्म दिया कि वो अमान लिख करके दें, उन्होंने एक चमड़े के टुकड़े पर अमान लिख करके दे दिया। सुराका इब्न मालिक ने ज्यादे राय और साजो सामान की पेशकश की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको ठुकरा दिया और लेने से इनकार कर दिया, कहा सिर्फ इतना कहा कि हमारे ताल्लुक से किसी को कोई खबर नहीं देना, किसी को कुछ भी मत नहीं बताना, और इतना कहा और आगे निकल गए। ये काफिला चलता रहा। ये तमाम हिजरत के जो वाकयात इस बात पर दलालत करते हैं, हमें बताते हैं, सुन लो मुसलमानों, वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा है, मैं बहुत ही इख्तसार के साथ बता रहा हूं कि इस्लाम और मुसलमानों की, कुफ्र और मुसलमानों की जो लड़ाई है वो असल लड़ाई किसी मुल्क को हासिल करने के लिए नहीं, किसी मुल्क पर कब्जा करने के लिए नहीं, किसी ओहदा और मनसब को हासिल करने के लिए नहीं, बल्कि असल लड़ाई दीन की, धर्म की, मजहब की लड़ाई है। अगर कोई किसी मुसलमान मुल्क के ऊपर काफिर कब्जा भी कर ले तब भी वो मुसलमानों को चैन और सुकून से रहने नहीं देंगे। अगर किसी मुल्क के मुसलमान टोटल तहरिया बन जाए तब भी काफिर उनको चैन और सुकून से रहने नहीं देंगे। और इसकी वाजह मिसाल है बोसिना वगैरह के अंदर लोग क्या थे,
सिर्फ नाम का इस्लाम था, नाम के मुसलमान थे, टोटल सहरिया थे, कम्युनिस्ट थे, मुलीम थे सबके सब। मगर काफिरों ने उनके साथ क्या किया, छोड़ा उनको काफिरों ने, ऐसी बेदर्दी के साथ उनका कत्ल किया कि उस जैसा कत्लेआम तारीख की औरात में नहीं मिलता है। ये हिजरत, और यही काफिर भी यही चाह रहे थे, वरना रसूलुल्लाह मक्का से निकल गए थे, वो चाहते तो हाथ छोड़ करके बैठ जाते, मगर नहीं, रसूलुल्लाह खैरियत के साथ पहुंच भी ना सके, क्योंकि आप अगर जिंदा रहेंगे तो आपका ये मजहब, आपका ये दीन, ये फलता और फूलता रहेगा। इसको असल पर, इस पर कत्ल लगाने की जरूरत थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काफिला चलता रहा, और चलते चलते पीर के दिन, सोमवार के दिन निकले थे, और सोमवार की दोपहर को कुबा के मकाम पर आकर के पहुंचे। तकरीबन 8 दिन आपको सफर में लगे। आमतौर से मक्का से मदीना की जो रूटीन हुआ करती थी, आम जो रास्ता हुआ करता था, वो 7 या 8 दिन के अंदर वो लोग पहुंच जाया करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेज चलने के बावजूद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 8 दिन लगे। क्यों? उसकी वजह ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम रास्तों से हट करके, जो कारवानी रास्ता था उससे को छोड़ करके, दूसरे रास्ते से घूम घुमा करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए। इधर अहले मदीना को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की खबर मिल गई थी। ये रोज मदीना से बाहर आकर के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करते, और करते करते जब धूप तेज हो जाती, धूप सख्त हो जाती, अपने घरों को वापस हो जाते। जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे, उस दिन भी लोग मदीना से बाहर निकल करके आए, और देखा इंतजार करते करते थक गए, धूप तेज हो गई, अपने घरों को वापस हो गए। एक यहूदी जो बनू कुरैज़ा से मुताल्लिक था, बनू कुरैज़ा का रहने वाला था, वो अपने किले के महल के ऊपर, छत के ऊपर चढ़ा, क्या देखता है कि एक छोटा सा काफिला हरकत करता हुआ आ रहा है। उसने बेसाख्ता आवाज लगाई कि ऐ बनू कैला के लोगों, जहे नसीब, तुम्हारे नसीबों का क्या कहना, जिसका तुम इंतजार कर रहे थे, जिस शख्सियत की आमद का तुम इंतजार कर रहे थे, वो शख्सियत आ रही है। सारे के सारे लोग अपने हथियार लेकर के, नीजे तलवार लेकर के, जिसके हाथ में जो कुछ आया उसे लेकर के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल करने पहुंच गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूलुल्लाह कुबा के मकाम पर नुज़ूल फरमाए, और आप वहां खामोशी से बैठ गए। जिन लोगों ने रसूलुल्लाह को नहीं देखा था, वो आकर के हजरत अबू बकर को अस्सलामु अलैकुम कर रहे थे। अबू बकर को रसूल तस्लीम कर रहे थे, क्योंकि अबू बकर के बाल वगैरह सब सफेद हो चुके थे। मगर जब धूप तेज हो गई और हजरत अबू बकर ने आपके ऊपर चादर तान दी, चादर का साया कर दिया, तब लोगों ने समझा कि रसूलुल्लाह तो ये है। बहरहाल कुबा में तकरीबन चंद दिनों तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया। वहां पर आपने एक मस्जिद तामीर की, जिसका नाम मस्जिद कुबा है, जिसके बारे में कुरान बोलता है, लमस्जिदुन उस्सिसा अला तक्वा मिन अव्वल यौम। जुमा के रोज, जुमा के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से कुबा से मदीना की तरफ आपने रुख किया। मदीना के लोग आपके इस्तकबाल के लिए उमड़ पड़े, घर घर, गली गली, कूचा कूचा, अल्लाह की तकबीर, अल्लाह की तहलील, उसकी तहमीद से गूंज उठा। बच्चे और बच्चियां अपने जबानों पर अशार गुनगुना रहे थे, तल अल बद्र अलैना मिन थनियात अल वदाई, वजब शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाह दा, अय्युहल मबऊथ फीना जीता बिल अम्र मुता। हम पर 14 मदीना के अतराफ से 14वीं का चांद तुलू हो गया है, ये जो अशार गुनगुना रहे थे बच्चे और बच्चियां, अल्लाहु अकबर, और कितने बेहतरीन अशार हैं। हम पर शुक्र वाजिब है जब तक अल्लाह को पुकारने वाला पुकारे, अय्युहल मबऊस फीना, आए हम में भेजे गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जीत बिल अम्र मुता, आप वाजिबुल इताअत दीन लेकर के आए। बच्चे कह रहे हैं, आज नौजवानों से पूछो, बच्चों से पूछो, इताअत क्या होता है, क्या होती है, नहीं बता पाएंगे। बच्चे और बच्चियां गुनगुना रही हैं, जीत बिल अम्र मुता, ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप वाजिबुल इताअत दीन लेकर के आए हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर सवार जो है मदीना में पहुंचे, आपका इस्तकबाल किया गया, और आपकी ऊँटनी उस जगह पर बैठ गई आकर के, फिर आखिर जहां पर मस्जिद नबवी है, वो जगह 2 यतीम बच्चों की थी, जिनका नाम सुहैल और सहल रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम था।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने उन बच्चों को बुलाया, ज़मीन का सौदा करना चाहा, मगर उन बच्चों ने इनकार कर दिया। कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम ये ज़मीन आपको हिबा करना चाहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लेने से, हिबा लेने से इनकार कर दिया और कहा कि नहीं, हम इसे ख़रीदना चाहते हैं। बिलाखिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ज़मीन को ख़रीद लिया उन बच्चों से और वहाँ पर मस्जिद नबवी की तामीर फरमाई। सहाबे किराम के साथ साथ कंधे से कंधा मिला करके एक एक ईंट उठा करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मस्जिद तामीर में हिस्सा लिया है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत का एक मुख्तसर सा और नहायत ही सरसरी तौर पर हमने हिजरत का तस्करा फरमा दिया है दो खुतबों के दरमियान। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि हिजरत के इस अहमियत को समझने और जिस तरह सहाबे किराम ने अपनी जान, माल और अपने तमाम ख्वाहिशात और ज़रूरियात को कुर्बान किया, अल्लाह ताला हमें भी दीन इस्लाम की खातिर अपनी जान, माल और तमाम चीज़ों को कुर्बान करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए। अकूल लकुम मा तस्मऊन व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन वस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।